नाम क्या है सर आपका? मैं महेंद्र प्रताप मुदगल, निवासी करहाल। ओके, क्या तकलीफ थी आपको? मुझे सर्दी जुकाम खांसी एलर्जी थी। कितना पुराना था आपको? लगभग 10 साल पुरानी। क्या होता था उसमें आपको? मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी के मौसम में खांसी, बहुत ज़्यादा खांसी होती थी ऐसे नहीं, और श्वास आती थी। फिर कहाँ इलाज लिया? किस किस जगह आपने किस डॉक्टर को मुझे दिखाया? आपका पता पड़ा, मैंने आपसे 2 साल पहले आपसे मिला और आपका ट्रीटमेंट लिया और मुझे इसका 100% फ़ायदा है। अच्छा, मेरे पहले आपने कहाँ इलाज करवाया? किस आपके डॉक्टर? पहले मैंने कोटा, ग्वालियर, शिवपुरी का इलाज कराया। ओके, तो अभी होम्योपैथी दवाई लेने से आपको कितना आराम हुआ है? होम्योपैथिक जब से दवाई मैंने ली है मुझे कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं हुई, या आराम है। मतलब मैं अपनी ज़िंदगी सही तरीके से जी रहा हूँ। अच्छा, इसके पहले आपको इनहेलर लेना पड़ता था क्या सांस के लिए? हाँ, इनहेलर लेना पड़ता, क्या आपको इनहेलर लेना पड़ा 2 साल से? बंद कर दिया। बिल्कुल बंद कर दिया। खाने पीने में कैसा है भैया आपका? खाने पीने में बच है, थोड़ी सी खटियाई और खट्टी चीज़ों का परहेज है, और सब खा रहा हूँ। पहले से जो परहेज था और अब के परहेज में क्या अंतर है? पहले बहुत सी चीज़ नहीं खा पा रहे थे आप, अब आप बहुत सी चीज़ खा पा रहे हैं, ऐसा है क्या? पहले से लगभग, जैसे गर्मियों के मौसम में मैं अभी भी खटियाई खा लेता हूँ। पहले से जो परहेज चल रहा था वो लगभग बंद सा ही है। बंद सा है। मतलब आप संतुष्ट हैं होम्योपैथी से? हाँ बिल्कुल। तो मैं आपने डॉक्टर विनय त्रिपाठी के जो ट्रीटमेंट उन्होंने मुझे एलर्जी अस्थमा का दिया, उससे मैं पूरी तरह से संतुष्ट हूँ। थैंक यू सर।